पाकिस्तान की बढ़ती हुई आबादी, धुआं छोड़ती गाड़ियों, कच्चे कुंडी ने इसको दुनिया की वर्ल्ड्स मोस्ट पॉल्यूटेड कंट्रीज की लिस्ट में शामिल कर दिया है, जिससे सबसे ज्यादा अफेक्ट स्कूल गोइंग बच्चे होते हैं और आए दिन बीमार रहते हैं। लकीली अल-जदीद गैलेरिया की वेबसाइट देती है इस पॉल्यूशन का हल विद अमेजिंग वेराइटी ऑफ एयर ह्यूमिडिफायर्स। आई रिसीव माइन विद इन फ्यू डेज एंड इट हैज अ वायर, अ कॉटन स्टिक, अ मैनुअल एंड ऑफ कोर्स दिस क्यूट लुकिंग ह्यूमिडिफायर। नाउ फॉर द फर्स्ट टाइम मेक श्योर कि आप इस टैंक में ठीक से वाटर को फिल करें और इसमें मौजूद रॉड में से कॉटन स्टिक को निकालकर वेट कर दोबारा डाल दें। नाउ add few drops of your favorite fragrance, connect the power cord and now it's ready to humidify the air of your room with colorful LED lights। ये humidifier ना सिर्फ घर के माहौल को खुशगवार बनाता है बल्कि बच्चों की ज़हनी और जिस्मानी सेहत को भी असरअंदाज करता है। तो अगर आपको भी किसी ऐसे humidifier की तलाश है तो अभी ऑर्डर करें aljadidgalleria.com की वेबसाइट से।